एक और राज्य के कई जिलों में तेज गर्म हवाएं और लू जनजीवन को प्रभावित कर रही है। वहीं दूसरी ओर कुछ हिस्सों में बारिश और गरज चमक का दौर जारी है। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में राज्य के विभिन्न हिस्सों में और भी बदलाव देखने को मिल सकते हैं। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के अनुसार आज यानी 12 मई 2025 को राज्य के दक्षिणी और मध्य जिलों में गरज चमक के साथ बारिश की संभावना है। जिन क्षेत्रों में बारिश हो सकती है उनमें रांची, सिमडेगा, खूंटी, गुमला, सरायकेला, बोकारो, हजारीबाग और पूर्वी सिंहभूम शामिल हैं। इन इलाकों में वज्रपात का भी अलर्ट जारी किया गया है।